गाड़ी वो खड़ी RX हमारी, और इधर इंजन का काम चल रहा है। अभी राजू भाई साहब ने क्रैंक लगाई है इसके अंदर, और पहले वाली जो ये रोड थी क्रैंक के अंदर प्ले थी, इस वजह से इंजन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। और अभी हेड भी दूसरा कबाड़ा है 50 नंबर पिस्टन वाला, तो अभी इंजन का काम चल रहा है। और ये अपने जो गियर का जितना भी सिस्टम होता है वो सारा गियर का सिस्टम इधर है।